हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग। वेलकम बैक टू शिवास किंग नूर। तो गाइस आज हम खेलने जा रहे हैं इंडियन बाइकर सिमुलेटर गेम। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यार इधर तो बारिश हो रही है। तो गाइस आप देख सकते हैं इधर बारिश हो रही है। तो आज हम स्टंट करना तो यार अचानक बारिश होगी पर हम स्टंट नहीं छोड़ेंगे यार। तो गाइस जल्दी से हम चलते हैं अपना स्टंट करने। तो गाइस जल्दी से हम चलते हैं। गाइस यार इधर बहुत जोरों की बारिश हो रही है यार। तो गाइस इसका भी अगर आपने भी ऐसा महसूस करना तो यार मेरी आईडी पे जाके वीडियो देखें। इसलिए मैंने बहुत सारी स्टंट करके इसके बाद आप देख सकते हो काला बादल आया है। तो गाइस आज के लिए नए मेरे चैनल को जाके यार सब्सक्राइब करो, लाइक करो।